आज हम बात करने वाले हैं बिल्डिंग टेक्निक के बारे में। इसमें दो टाइप की बिल्डिंग टेक्निक यूज करते हैं। पहली होती है मैनुअल आर्क बिल्डिंग टेक्निक और दूसरी होती है ऑटोमेटिक बिल्डिंग टेक्निक। तो ऑटोमेटिक या फिर हम कह सकते हैं सेमी ऑटोमेटिक बिल्डिंग टेक्निक, तो ये क्या होती है, मैनुअल कब बोलेंगे और ऑटोमेटिक कब बोलेंगे और सेमी ऑटोमेटिक कब बोलेंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पहला समझ लीजिए मैंने वर्क पीस लिया, अब ये लिया इलेक्ट्रोड का मूवमेंट विथ रिस्पेक्ट टू वर्क पीस, यानी कि इसके पैरेलल इलेक्ट्रोड का मूवमेंट जहां पे हम वेल्डिंग करना चाहते हैं, ठीक है, वो कहलाता है लीनियर मूवमेंट और लीनियर स्पीड ऑफ द इलेक्ट्रोड। इसको बोलते हैं, हम लेते हैं mm पर सेकेंड में या फिर मीटर पर सेकेंड ले लीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि किस वेल्डिंग टेक्निक को आप यूज कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरा मूवमेंट होता है इलेक्ट्रोड का वर्क पीस की तरफ। अब ये वाला मूवमेंट हमको क्यों करना पड़ता है, जब हम मेल्टिंग यानी कि जो इलेक्ट्रोड मेल्ट होता है वो इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, उस वजह से क्या होता है, जो आर्क लेंथ है, आर्क लेंथ यदि हम मेंटेन नहीं करेंगे तो क्या होगा, जो आर्क लेंथ है उसको मेंटेन करने के लिए डाउनवर्ड मूवमेंट करते हैं इलेक्ट्रोड का वर्कपीस की साइड, ठीक है। तो उस वजह से क्या होता है, जो डाउनवर्ड मूवमेंट होता है उस वजह से हम कांस्टेंट आर्क लेंथ मेंटेन करना पाते हैं। यदि हम आर्क लेंथ मेंटेन नहीं करेंगे तो क्या होगा, जब हम आर्क लेंथ मेंटेन नहीं करेंगे तो जो आर्क जनरेट हो रही है ना, वो आर्क कंटिन्यूस नहीं रह पाएगी और हमारी वेल्डिंग रुक जाएगी। तो उसी को मेंटेन करने के लिए हम इलेक्ट्रोड का डाउनवर्ड मूवमेंट करते हैं वर्कपीस की साइड, ठीक है। यदि जो लीनियर मूवमेंट है और डाउनवर्ड मूवमेंट है, ये दोनों मूवमेंट मैनुअली हो रहे हैं तो ये कहलाती है मैनुअल बिल्डिंग टेक्निक। यदि दोनों मूवमेंट लीनियर मूवमेंट और डाउनवर्ड मूवमेंट टुवर्ड्स द वर्कपीस, इलेक्ट्रोड का मूवमेंट दोनों यदि मशीन से कंट्रोल हो रहे हैं तो ये कहलाता है ऑटोमेटिक बेल्टिंग टेक्निक। यदि इनमें से कोई एक भी मूवमेंट हम मैनुअली या फिर एक मूवमेंट मशीन से एक मूवमेंट मैनुअली कंट्रोल कर रहे हैं तो वो कहलाती है सेमी ऑटोमेटिक बेल्टिंग टेक्निक, ठीक है ना। अब हम जो बेल्डिंग यूज करते हैं, जब हम मैनुअल बेल्डिंग करते हैं तो उसमें यूज करते हैं हम कांस्टेंट करंट टाइप। यदि हम मशीन से करेंगे तो उसमें यूज करेंगे कांस्टेंट वोल्टेज टाइप। उसका रीजन ये है, यदि आप वोल्टेज में थोड़ा चेंज करते हैं, जो कि हम करते हैं कांस्टेंट करंट टाइप वेल्डिंग टेक्निक, आप वोल्टेज में थोड़ा बहुत चेंज करते हैं तो करंट में भी बहुत कम चेंज होगा। यदि आप कांस्टेंट वोल्टेज टाइप को मैनुअली करेंगे तो उसमें क्या होगा, यदि आप वोल्टेज को थोड़ा बहुत भी चेंज करेंगे तो करंट में बहुत ज्यादा चेंजेस हो जाएगा। इसलिए उसको हम करते हैं मशीन से, जबकि जो कांस्टेंट करंट टाइप होती है उसको करते हैं हम मैनुअली, कांस्टेंट वोल्टेज टाइप होती है उसको करते हैं हम मशीन से, तो वो कहलाती है ऑटोमेटिक। और जो कांस्टेंट करंट टाइप होती है वो मैनुअल कर लेते हैं, क्योंकि उसमें यदि आप वोल्टेज में थोड़ा बहुत चेंज करते हैं तो करंट में ज्यादा चेंज नहीं आएगा, तो उसमें ये सीवियर प्रॉब्लम नहीं आती है। तो ये हो गया कौन कौन सी वेल्डिंग टेक्निक हम यूज करते हैं, मैनुअल कब बोलेंगे और ऑटोमेटिक वेल्डिंग टेक्निक कब बोलेंगे, ठीक है। तो यदि कोई क्वेश्चन रह गया हो आपके मन में या फिर कोई डाउट रह गया हो या फिर कोई क्वेश्चन आ रहा हो आपके मन में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, पहला जो इलेक्ट्रोड होता है उसका वर्कपीस के रिस्पेक्ट में मूवमेंट लीनियर मूवमेंट कहलाता है, जिसको कि हम mm पर सेकेंड में रहते हैं, ठीक है। और दूसरा मूवमेंट होता है इलेक्ट्रोड का मूवमेंट वर्कपीस की साइड। ये हम मूवमेंट करते हैं कांस्टेंट आर्क लेंथ को मेंटेन करने के लिए, ताकि हम की हमारी वेल्डिंग कंटिन्यू बनी रहे। यदि हम इस डिस्टेंस को मेंटेन नहीं करेंगे तो हमारी वेल्डिंग रुक जाएगी, क्योंकि आर्क जनरेट होना बंद हो जाएगा, ठीक है। यदि हम दोनों मूवमेंट मैनुअली कंट्रोल करेंगे तो उसको बोलेंगे मैनुअल आर्क वेल्डिंग टेक्निक। यदि हम दोनों मूवमेंट मशीन से कंट्रोल करेंगे तो उसको बोलेंगे ऑटोमेटिक वेल्डिंग टेक्निक। यदि इन दोनों में से कोई एक मूवमेंट भी आप मैनुअली कंट्रोल करेंगे और एक मशीन से, तो वो कहलाता है सेमी ऑटोमेटिक वेल्डिंग टेक्निक। यदि हम यूज कर रहे हैं कांस्टेंट करंट टाइप
तो हम इन मूवमेंट को मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत आप वोल्टेज में चेंज करिए तो करंट में ज़्यादा चेंज नहीं आता है। यदि आप यूज कर रहे हैं कांस्टेंट वोल्टेज टाइप तो उस केस में आपको ऑटोमेटिक ही यूज करना पड़ेगा। रीजन, आप यदि वोल्टेज में थोड़ा चेंज करेंगे तो करंट में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया बेल्टिंग टेक्निक के बारे में। कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, रिलेटेड वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू, और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।